अस्सलाम वालेकुम। हम आपको dailyNewsHit.com की जानिब से खुशामदीद कहते हैं। आज की वीडियो में हम 3D प्रिंटिंग को डिस्कस करेंगे और ये देखेंगे कि क्या आने वाले वक्त में 3D प्रिंटिंग सब कुछ बदल डालेगी। 2D प्रिंटर की तरह जिसमें आपको MS वर्ड फाइल की ज़रूरत होती है, प्रिंटर को इंस्ट्रक्शन सेंड की जाती हैं जिसके नतीजे में एक प्रिंटेड शीट बाहर आ जाती है। बिल्कुल इसी तरह 3D प्रिंटर को भी एक फ़ाइल की ज़रूरत होती है जिसे CAD फाइल कहा जाता है, यानी कंप्यूटर एडेड डिज़ाइन फाइल। 3D स्कैनर मॉडल क्रिएट करता है और 3D मॉडलिंग प्रोग्राम के ज़रिए CAD फाइल क्रिएट की जाती है। ये फाइल प्रिंटर को सेंड की जाती है और सॉफ्टवेयर डिज़ाइन को हज़ारों हॉरिजॉन्टल लेयर्स में स्लाइस करता है। ये लेयर्स एक दूसरे के ऊपर इस तरह प्रिंट होती हैं कि 3D ऑब्जेक्ट तैयार हो जाता है। इसे एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग का नाम भी दिया गया है और इसे ना सिर्फ पर्सनल लेवल पर बल्कि कमर्शियल लेवल पर भी इस्तेमाल किया जा सकता है। इसके लिए आपका इंजीनियर होना ज़रूरी नहीं, बल्कि ऐसे सॉफ्टवेयर मौजूद हैं जो कि सेम टास्क परफॉर्म कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर ऑटोकैड और सॉलिडवर्क्स वगैरह। अगर आप 3D प्रिंटर नहीं खरीद सकते तो 3D प्रिंटिंग सर्विस ब्यूरोज़ की खिदमत हासिल कर सकते हैं। आपको सिर्फ एक डिजिटल फाइल को अपलोड करना होगा और वो आपके लिए इनएक्सपेंसिव प्रिंट्स डिलीवरी को यकीनी बनाते हैं, जैसा कि शेपवेव एंड ओंको। ये सब कुछ मैजिकल मालूम होता है। 3D प्रिंटर के ज़रिए ह्यूमन ऑर्गन्स, ज्वेलरी, कार, मेडिसिन्स एंड यूजर पार्ट्स, फर्नीचर, शूज़ और बहुत सी अप्लायंसेस को क्रिएट किया जा सकता है। 3D प्रिंटर प्लास्टिक, नायलॉन और सैकड़ों दूसरे मटेरियल्स को प्रिंट करने की सलाहियत रखता है। जिन प्रिंटिंग मेथड्स का इस्तेमाल किया जाता है उनमें स्टेरियोग्राफी, फ्यूज डिपोजिशन मॉडलिंग, सिलेक्टिव लेज़र सिंटरिंग, पॉलीजेट, फोटोपॉलीमर और ऐसे बहुत से दूसरे मेथड्स शामिल हैं। ये दुनिया को ड्रामेटिकली तब्दील कर सकता है। इसकी प्राइस $2,50,000 या इससे भी ज़्यादा है, लेकिन उम्मीद की जाती है कि आने वाले वक्त में इसके यूज़ में इजाफा और प्राइस में कमी वाक़या होगी। 3D प्रिंटर का पहला मॉडल 1984 में डिज़ाइन किया गया और वक्त के साथ साथ इसमें इम्प्रूवमेंट्स आती चली गईं। रेकमेंड किया गया है कि आने वाले वक्त में हाउस होल्ड ऑब्जेक्ट्स के मुकाबले में अगर इसको इंडस्ट्रियल कंसर्न्स में इस्तेमाल किया जाए तो ये ज़्यादा बेहतर होगा। यकीनन आपकी मालूमात में इस वीडियो से इजाफा हुआ होगा। नेक्स्ट टाइम तक के लिए dailyNewsHit.com की जानिब से गुड बाय। थैंक यू।